ਉਹ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਨਾ ਉਡਾ ਓਏ ਨਾ ਉਡਾ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸੋਹਣੀ ਸੋਹਣੀ ਮੱਖੀਆਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਮੱਖੀਆਂ ਤੋਂ ਯਾਦ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਲੰਡਨ ਗਿਆ ਨਾ ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਮੱਖੀਆਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਦਿਲ ਹੀ ਨਾ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਗਲੀ ਫਲੈਟ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੱਖੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪੈਕਟ ਭੇਜ ਦੇ ਬਈ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਖਾਣੀ ਉੱਥੇ ਮੱਖੀਆਂ ਛੱਡ ਦੇਣੀਆਂ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਨਾ ਬਈ ਐ ਨੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਪੈਗ ਤੂੰ ਉੱਥੇ ਪਾਈ ਜਾਣ ਡਿਆ ਇਹ ਪੈਗ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਯਾਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਕਹਿਲੀ ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਯਾਰ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਪੈਗ ਇੱਥੇ ਪਾ ਰਿਹਾ ਯਾਰ ਤੇਰਾ ਲਾਹੌਰ 'ਚ ਹੈ ਉਹ ਪੀਵੇਗਾ ਕਿਵੇਂ ਇਸ ਪੈਗ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੀਣਾ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨੂੰ ਹੋਣਾ ਹੈ ਇਹ ਕੋਈ ਇੰਟਰਨੈਟ ਦੀ ਨਵੀਂ ਸਕੀਮ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਇਹ ਇੰਟਰਨੈਟ ਨਹੀਂ ਕਹਿਲੀ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਕਦੇ ਕਦੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉੱਡ ਕੇ ਲਾਹੌਰ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਗਲਵੱਕੜੀ ਪਾ ਕੇ ਮਿਲਾਂ ਪਰ ਫਿਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸੋਚ ਕੇ ਦਿਲ ਡਰਦਾ ਬਈ ਉਹ ਕਿਤੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਚਲੀ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਵੀ ਓਹੋ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਐ ਨਾ ਸੋਚ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਐ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਤੂੰ ਡਬਲ ਪੈਗ ਪੀ ਪੀ ਕੇ ਆਪਣਾ ਜਿਗਰ ਸਾੜੀ ਜਾਂਦਾ ਚਿੱਠੀ ਪਾ ਕੇ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਨਾ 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 ਚਿੱਠੀ ਦਾ ਤਾਂ ਨਾਂ ਲੈਣਾ ਵੀ ਪਾਪ ਹੈ ਉਹ ਕਿਉਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਜਣੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਪਾ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦਾ ਹਾਲ ਚਾਲ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੇ ਸਾਂ ਪਰ ਕੁਝ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਜਸੂਸ ਸਮਝ ਕੇ ਫਿਰ ਇੰਨੀ ਮਾਰ ਮਾਰੀ ਹੈ ਇੰਨਾ ਕੁੱਟਾਪਾ ਚੜਿਆ ਸਾਡੇ ਦੋਹਾਂ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਮਗਰੋਂ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖਣ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਤੇ ਹੱਥ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਕੰਬ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਡੁੱਬ ਡੁੱਬ ਮਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ ਗੁੱਡੂ ਹਾਂ ਜਰਾ ਪਿੰਡ ਚ ਫਿਰ ਕੇ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਕੇ ਪਤਾ ਕਰ ਕੀ ਇਹ ਪਿੰਡ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਣੇ ਛੱਡਤੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਫੈਸ਼ਨ ਨਵਾਂ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਸਾਡੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਕੋਈ ਗਾਹਕ ਨਹੀਂ ਚੜਨ ਲਿਆ ਓਏ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਚੜਦਾ ਕੋਈ ਗਾਹਕ ਉਕ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂ ਜਿਹੜੀ ਜਨਾਨੀ ਆਉਂਦੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਠਰਕ ਭੋਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਆਏ ਆਏ ਅਗਰ ਇਹ ਠਰਕ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਪਿੰਡ ਚ ਨਿਕਲੀ ਨਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਵੀ ਗਲਾ ਕੱਟ ਦਿਆਂਗਾ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੇਗੀ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਮੇਰਾ ਸੂਟ ਸੀ ਦੋਗੇ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੂਟ ਸੀਵਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰੋਗੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮਾਸਟਰ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਸੂਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਤਕਲੀਫ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਸਾਨੂੰ ਘਰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਘਰ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਲਵਾਰ ਕੱਟ ਦਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਪੈਂਟ ਕੱਟ ਦਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਨਿੱਕਰ ਕੱਟ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਮੀਜ਼ ਕੱਟ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਗਲਾ ਕੱਟ ਦਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕੱਟ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਪਸੰਦ ਹੈ ਸੋ ਨਾਈਸ ਮਗਵਾ ਵੀ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਲਿਆਮਾ ਇੱਕ ਸੋਨੇ ਦੀ ਚੇਨ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਪਣਾ ਗੁੱਡ ਨੇਮ ਮਿਕਸੀ ਓ ਲਾਟੂ ਸੁਣਿਆ ਹੀ ਮੈਕਸੀ ਵੈਰੀ ਸੈਕਸੀ ਮਿਕਸੀ ਮਿਕਸੀ ਅੱਛਾ ਮਿਕਸੀ ਬੜੇ ਬੜੇ ਨਾਂ ਸੁਣੇ ਨੇ ਮੈਡਮ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਨਾਮ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਸੁਣਿਆ ਇਹ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਸੀ ਔਰ ਮਮਾ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਤੇ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਥਾਟਸ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਮਿਕਸੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਸ ਦੁਕਾਨ ਚੋਂ ਇਹ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਮਾਲ ਬਰਾਮਦ ਹੋਇਆ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਟਿਪੀਕਲ ਪੰਜਾਬੀ ਵਰਡਸ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਤਾਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਪੰਜਾਬੀ ਆਵੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਵੇ ਉਹ ਕਾਹਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਆਪਣਾ ਨਾਪ ਲੈ ਲਈਏ ਆਜੋ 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 ਇਧਰ ਓਏ ਆਜੋ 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 ਹਾਈਟ ਵੈਰੀ ਰਾਈਟ ਤੀਰਾ ਗੂੰਦ ਕਤੀਰਾ ਬਾਹ ਲੈਣੀ ਹੂੰ ਕੱਟ ਦੇ ਲੱਕ ਬੈਸਟ ਆਫ ਲੱਕ ਬੈਸਟ ਆਫ ਲੱਕ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਆਊਟ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਲੂਜ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬਾਅਦ ਅੱਛਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਬਾਕੀ ਦਾ ਨਾਪ ਤੂੰ ਲੈ ਲੈ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਨਹਾ ਕੇ ਆਇਆ
क्योंकि मैं नाते तो बगैर कभी किसी का नाप ही नहीं लिया इस तरह करी नाप ही लई मत उधारे पैसे ले जी मैं एक तो झूठ बोलने की आदत है गल सुनो मैडम चिंता ना करो तुहाडा नाम मैं लवांगा अपने हत्था नाल लवांगा तुसी चिंता ना करो जी एप्पल लोकी की कहणगे कि तुसी मास्टर कोल गए सी ते मास्टर तुहानू फुल नहीं दिता कबूल कर लो जे तुसी इनकार कीता ते मेरा शिगिर्द भरे हाँ मैं मर जूंगा हाँ एक बंदे दी जिंदगी दा सवाल है कबूल कबूल Thank you so much. हूँ मैं जावा? दिल तो नहीं करता, लेकिन मजबूरी है। मैंने लगता मैंने जाना चाहिए था। Thank you. Thank you. ओह लाटू। हाँ। ओह जल्दी जल्दी। ऐ दुकान दा दरवाजा थल्ले बंद कर दे। क्यों बंद कर दो? हाँ। ओह किड्डी सोनी खुशबू है कितने बाहर ही निकल जाए। हाय। हाय। नादिया? ओह नादिया बेटा। जी दादा जी। मैं हिंदुस्तान जाने वास्ते किन्नी वारी अप्लाई किया कभी वीजा ही नहीं लग्या ऐतक तेरे वीजे ने अप्लाई किया ते दादा जी तुसी चुप क्यों हो गए हो दसो ना दादा जी चेहरा क्यों उतर गया है मेरे बच्चे दा अमृतसर जाने की तैयारी कर वीजा मिल गया है दादा जी तुसी भी ना खुश है ना हूं सुनो जी असि तुहानू मिलन आ रहे हैं कि ते ऐ ना होवे कि तुसी साड़े तो मुंह मोड़ लो ओ चलिए आ की सोची चलिए मैं तो बड़ी बेसब्री ना तेरा इंतजार कर रहे हैं पीके भरवान गलास इस बूटी का सुरग का नजारा लै लिया सुरग का नजारा लै लिया बुजुर्गो किन्ना दे घरे जाना तुसी ए मैं तेनू नहीं दसना क्योंकि बच्चे सारा पिंड ही अपना है मैं भी इसे पिंड दा ही हां जी ओए खोते बच्चे तू दस्या क्यों नहीं कि तू अकबरपुर दे रहन वाला है अच्छा ये दस बच्चे हां जी 47 दी वंड तो पहला इत्थे एक चौधरी मुसलमानां दा घर हुंदा सी ओ था टह गया जी टह गया ओए खुदा बख्शा उस नफरत दी नेरी नी ते लोका दे महल मुनारे ढा छड़े ने तू अपना करके तो लभना पिया है या खुदा ऐ मेरे पिंड दी मिट्टी चो मेरे वड़े वडेटिया दी मैं कर रही है माई कौन है ये माता सिद्धू बाबे दी घर वाली है उन्हां दी मौत तो बाद ते पागल हो गई I'm
उपरा जी जे कदी अपने पागल हो जान उन्हें तो मूंह भी तीन मुड़े जंदा तू मैनू इस पिंड दा तां लगदा नहीं फिर तेनू अपना किवें कह रहे वरियां पहलो मैं भी इस पिंड दा बशिंदा हुंदा सां खुदा बख्श ओए गुरबख्श खुदा बख्श ओ मेरे यारा खुदा बख्श तू क्यों चला गया सी यार खुदा बख्श ओए खुदा बख्श आ गया लगता हूं मेरा विवाह पक्का हो जाऊगा ए पक्का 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 पक्का
गई सदियों दी संगत साड़ी ते डूंगियां वितां पियां जिना बाजों एक पल नी सिरे दे ते हुणे ओ शक मालिक दा एहसान ओहो जे इंसान सजनो प्यार जी दा ईमान रब आखो या मौला केड़ी गल दा रोड़ा रब आखो या मौला केड़ी गल दा रोड़ा केड़ी गल दा रोड़ा है केड़ी गल दा रोड़ा जवानी पहरे तेरे नाल पीती सी उस तो बाद ए जार दी यारी खातर अज हथ लाया इनू पर खुदा बख्शा मैं तां तेरे पिछों तेरे हिस्से दी दारू पी पी के बोतलां दी बोतलां खाली कर दीते यार गुरबख्श मैं ते लौरे सोच के गया सा कि इत्थे जो बटवारे दी अग लगी है ना वो कुछ दिन ठंडी हो जाएगी जे किधरे मैनु जरा जना भी इलम हुंदा कि पाकिस्तान वक्रा मुल्क बन जाना है कोई सौ रब दी मैं पिंड छड़ के कदी ना जांदा पर छड़ यार आपां जिउंदे जी फिर मिल गए हैं यही बहुत बड़ी गल हो गई है चल खिच लगता हुण मेरा विआह हो जूगा यार खुदा बख्शा जद तक इस अमली का विआह नहीं हुंदा ना इन्हें रब दे घर भी नहीं जाना अमलिया ओ फिक्र ना कर हुण इधरों मैं तेरा विआह करके जाऊंगा पक्की गल है हाँ ओ लो फिर इसे खुशी च सिरदाई पियो तुसी ओ खुलो जा भाई माड़ा जिहा इनू ओ बस बहुत हो गई है ओए पियो पियो मेरे व्याह की खुशी विच पी रहे हो तुसी शरदाई तो पियो पहला बाकी बाद वेखांगे वेख में जरा जब तक तू यह कबूल नहीं करता कि तू दहशतगर्द अमर सिंह है तब तक ना मैं तेनू जीऊं देंगा ना मरन देंगा जनाब ये बेहोश हो गया बेहोश ये लून हैगा ये जख्मा वास्ते आपे होश आ जाएगा ए भगत सिंह दा शागिर्द किया मा किया कुछ नहीं पुत्र मैं बड़ा पैड़ा सुपना वेख्या है हे सच्चे पातशाह वाहेगुरु मेरे पति दी रक्षा करी दाता मेरे पति दी रक्षा करी ओए होए होए होए
फिटे मुंह छड़िया का पिंड लगता कोई कुड़ियो नहीं है। एक भी नहीं दिखती है, शमशान घाट बनया पे। साडा पिंड लंडन नालों भी मॉडर्न है। उस्ताद जी जल्दी आ जाओ, उस्ताद जी आ जाओ, पामड़ बन अगर लगिया पे गली च। हाय रब्बा, नवा पुरजा वेख लिया। हाँ देखो देखो देखो। बड़ा हाईली फैशनेबल है, मेरे वर्गे कपड़े तो इतने किसी ने नहीं पाए। ओ बस इदा है कि पिछले हफ्ते ही साडा फैशन बदलिया। ओए पांपड़ बलदे वेखे सन, एकदा पहली बारी वेखे। हाय की हो गया, की हो गया? ओए गुड्डू। हां काले मनो लगदा है ए की फट गई निको। ओहो हो कोई गल नहीं, कोई गल नहीं, मैं हाथ रख लेना। आओ चलो चलिए, ये आशीर्वाद देन दे है। ए मेरी अपनी जनानी है, मैं भावे जो मर्जी आशीर्वाद दवा तैनू की। मैनू पता है तेरी जनानी है, मेरी जनानी होंगी मैं तेन हाथ रखन देना सी। ऐवे मरी जांदा, ओए आशीर्वाद देने का भी कोई टाइम होंदा। ओए अमली तेरा काम है अमल दूर करना, चलो चलो अपना काम करो, चलो शाबाश जाओ जाओ। इतने लोग एक तो जलसी बड़ी फील कर दे। लोग तो इश्क नु एवे बदनाम करदे पे। आहो उस्ताद जी पता नहीं कोई की कह दे। हुस्न ते अपना जलवा दिखान ले आ बेताब है। टांका लवा चल के। वेलकम जी अनु, खुश आमदीद। पका रागले अमत मुको बल बाची का मनाचे काचा माचा माची। व्हाट इज दिस? वाह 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 वाह, देखो तो सही साडा सूट पाके तुसी हिट लग रहे हो, बल्कि सुपर हिट लग रहे हो। वाह वाह, सीरियसली मास्टर जी कमाल दी फिटिंग है। पर तुहानू मेरा एक छोटा जिहा कम होर करना पएगा। ओ ते असी कर लू फिरंडे हां जी। हां जी मेरे मतलब हुक्म करो। ए ना तुसी प्लीज मेरी निकर नु जरा। ओ ओ ओ ओ ओ, ए किवें पार्टी? मतलब एक बड़ी गल सुनो, एहतियात करनी है। ए पिंड दे लोग वो शरारती ने, इथे ते निकर सुकान ली बनेर ते पाइए को पाड़ के चल जाए, फिर को बंदा जिम्मेदारी नहीं लेंदा। हां एक मिनट मैं एक गल तो सुनो। एक्चुअली गलियां उच्चियां नहीं मियां, मेरा पैर स्लिप हो गया सी। गिर गई। या तो पाट गई है। कब सिखना शिगरदा? हां जी जरा गौर कर इस पाटे ते। हां जी अगर पैर तिलके ते फिर इन्नी पाड़दी। ओ बल्ले, अगर किसी दे घर दी कण टपिए ते फिर इसो ज्यादा पाड़दी। अच्छा ते अगर कोई पाड़े ते फिर ओदी मर्जी है, अगला पाड़ के हाथ फड़ा देना। जा जाके टांका लवा ला, क्योंकि दर्जी पिंड दा है। जी तुसी टांका लगा दोगे अनु? हाय मैं ते टांका लान नु फिरनेया दा नहीं लग रिया। मतलब कि टाइम ही नहीं लग रहा, कम दा बोझ ही बहुत है। इत्थे पिंड दी कोई चीज पाटे ए मेरी जिम्मेदारी, तो मैनूं सीनी पैंदी है। इत्थे आ जांदा जी। हां जी फिर तुसी टांका लगा दोगे? हां जी एहो जिहा लावांगा के याद करोगे। थैंक यू मैं चलदी हां। हां जी तुसी एहो जिहा लगदे नहीं, मेरा मतलब कि चलण वाली चीजां दे रंग काले हो जांदे ने। एक मिनट जाना नहीं। एक मिनट, कल अना ने मैनू फुल इसलिए दिता सी कि मैं इना दी शॉप च पहली बारी आई सी, राइट? आज किस खुशी च? मैं तनु उदो तक फुल दिंदा रहवांगा जब तक तुहाडे पूरे घर च फुला दा बाग नहीं बन जा। मैं तो फुल रखांगा तस के। सो स्वीट, कैली सच्ची कहंदा सी पंजाबी इज़ रियली वेरी गुड। तुसी पंजाबियों नू परखिया किथे वे? मतलब मेरा मतलब है कि तुसी अजे पूरा पंजाब खोल के फेरे ने ना। व्हाटएवर मगवा भी जो कह रहे थे लेके आमा क्यों नहीं पी के जाना वाटर। देखो मेरे कहंदा मतलब है हुन मैं चल दिया, कल फेर आवांगी। ओके थैंक यू। ओए मैं क्या साथ जी, मैनू एक गल दसो अज भाई, जद भी मैडम आउंदी है तुसी उहनू गुलाब दा फुल क्यों प्रेजेंट करदे हो? अज मैनू दसो तुसी। ओ तू चंगा भला सियाणा न्याणा है। हां तैनू इना गल्लां दा नहीं पता की ਓਏ ਫੁੱਲਾਂ ਵਰਗੀਆਂ ਮਟਿਆਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਹਰੋਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਦੀਏ ਤੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਇਹ ਜੋ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬੰਦਾ ਭੁੱਲਦਾ ਨਹੀਂ। ਓਏ ਉਹ ਦੱਸੋ, ਓਏ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਆਏ ਹਾਏ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣ ਲਈ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਵਾਹ ਕਰਨ ਲਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਆਏ ਹਾਏ ਓਏ ਖੇਡਣ ਲਈ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਉਹ ਬੱਚੇ ਕਿਵੇਂ? ਓਏ ਬੱਚੇ ਤੇ ਇੰਜ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ, ਇੰਜ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਯੂਨੇ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਦੇ। मैं भी अपने वतन जाके हर वीरवार दरगाह ते उदों तक फरियाद करदा रहूं जद तक साडा दोनों दा प्यार हमेशा।
हमेशा लिए एक नहीं हो जाता।